एक घने जंगल में चिंकी और टिंकू नाम के दो पक्षी रहते थे। चिंकी बहुत मेहनती थी, हर दिन घोंसले के लिए तिनके इकट्ठा करती, जबकि टिंकू आलसी था और उड़कर बस गाना गाता। चिंकी ने सुंदर घोंसला बना लिया, लेकिन टिंकू ने कुछ नहीं किया। एक दिन जोरदार बारिश हुई। चिंकी आराम से अपने घोंसले में बैठी रही, लेकिन टिंकू भीग गया और कांपता रहा। उसे अपनी गलती का एहसास हुआ। अगले दिन से वह भी मेहनत करने लगा। दोनों ने मिलकर नया घोंसला बनाया और अच्छे दोस्त बन गए। लेकिन किसी ने उनके लिए लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।